क्या आपको पता है कि हाइपर एक्टिव बच्चे के लिए नेचर एक जादू की तरह काम करता है। अगर आप बच्चों को, ऐसे जो हाइपर एक्टिव बच्चे हैं, उनको नेचुरल सराउंडिंग्स में लेके जाते हो तो उनका जो माइंड है, ब्रेन है, वो इतना सूद करता है बिकॉज दे लव। एंड उनकी जो हाइपर एक्टिविटी है वो ट्रैकिंग या वॉकिंग, रनिंग ऐसे यूज़ होती है। सपोज़ उनको बहुत पसंद आता है अगर आप उनको क्लाइंबिंग करने के लिए या नेचुरल सराउंडिंग में कोई भी एक्टिविटी करने के लिए बोलोगे तो दे विल बी रेडी, दे विल डू इट अमेजिंगली एंड ट्रस्ट मी, इट गिव्स सुपर रिजल्ट्स। मतलब नेचर में जो बच्चों के हाइपर एक्टिविटी है उसको काम करने की बहुत ग्रेट कैपेसिटी है। ऐसे बच्चों को नेचुरल सराउंडिंग्स में लेकर जाएं डेली 1 आवर के लिए, दैट वुड बी